उसकी फीड जो सी अच्छी करें। देसी इलाज की तरफ चलते हैं तो आप उसे गुड़, प्याज और नमक इस्तेमाल कर सकते हैं। और मिनरल्स वगैरह के लिए अगर आप अच्छे कोई नस्ल के या इंपोर्टेड मिनरल यूज़ कर सकते हैं तो सबसे बेस्ट है। नहीं तो आप फिर हालों, अलसी, मेथे और सौंफ, तारा मीरा, इस तरह की चीज़ें आप मिक्स करके ग्राइंड कर लें। और वो तकरीबन जो है ना 30 ग्राम या 40 ग्राम डेली रात को हर जानवर को दें। उससे उनकी यूट्रस जो सी है वो सही से डेवलप कर जाएगी और हीट पे भी वो सही टाइम पे आएंगी और अल्हम्दुलिल्लाह कंसीव भी करेंगी। इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को फॉलो कर लें।